अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी बकरा ईद पर बारबेक्यू और भारी खानों के बाद कुछ ठंडा और रिफ़्रेशिंग पीना चाहती हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ठंडा ठंडा मिंट शरबत। ये पुदीने का शरबत गर्मी में जिस्म को फौरी ठंडक और ताजगी देता है। ये ड्रिंक बकरा ईद की मेहमान नवाजी के लिए भी एक परफेक्ट चॉइस है। तो चलें जल्दी से बनाते हैं रिफ़्रेशिंग बकरा ईद स्पेशल मिंट शरबत। तो मिंट शरबत बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 3 गट्ठी ताज़ा पुदीना लिया है, जिसके पत्तों को तोड़कर मैंने अलहदा कर लिया है ताकि शरबत में सिर्फ फ्रेश मिंट फ्लेवर आए और जायका मज़ेदार बने। इसके बाद मैंने 6 से 7 लेमन लिए हैं, क्योंकि लेमन की हल्की सी खटास इस शरबत को और भी ज़्यादा रिफ़्रेशिंग बना देती है। अब मैंने पुदीने के पत्तों को अच्छी तरह पानी से वॉश किया है ताकि तमाम मिट्टी और गर्द गुबार मुकम्मल साफ़ हो जाए। अब मैंने इसको एक ब्लेंडर जग में लिया है और इसमें तमाम पुदीने के पत्ते डाल दिए हैं। साथ ही मैंने इसमें 2 कप पानी ऐड किया है ताकि पुदीना अच्छी तरह ब्लेंड हो जाए और इसका पूरा फ्रेश फ्लेवर पानी में शामिल हो जाए। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह ग्राइंड किया है। जैसे ही पुदीना अच्छी तरह ब्लेंड होता है तो इसकी खुशबू इतनी रिफ़्रेशिंग आती है कि गर्मी का एहसास कम होने लगता है। ग्राइंड करने के बाद मैंने इस मिक्सचर को स्ट्रेनर की मदद से अच्छी तरह स्ट्रेन कर लिया है ताकि पुदीने के तमाम जूस अलग हो जाए और शरबत बिल्कुल स्मूथ बने। और जो पुदीने का वेस्टेज बच गया है इसे मैंने डिस्कार्ड कर दिया है। अब हमारा फ्रेश पुदीने का एक्सट्रैक्ट बिल्कुल तैयार है, जिससे शरबत का जायका बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। इसके बाद मैंने एक पैन लिया और इसमें 2 कप चीनी ऐड किया है। फिर 2 कप चीनी के हिसाब से मैंने इसमें 1 कप पानी शामिल किया है। ये कम्बिनेशन शरबत के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है, क्योंकि इससे शरबत ना ज़्यादा गाढ़ा बनता है और ना ही ज़्यादा पतला। अब पानी शामिल करने के बाद मैंने पैन को मीडियम फ्लेम पर रख दिया है और चीनी को आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होने दिया है। जैसे जैसे चीनी मेल्ट होती गई मैंने इसे हल्का सा मिक्स किया ताकि चीनी नीचे ना लगे और शरबत बिल्कुल स्मूथ तैयार हो जाए। चीनी के मुकम्मल मेल्ट होने के बाद मैंने इसमें वो ताज़ा पुदीने का एक्सट्रैक्ट ऐड किया है जो हमने पहले तैयार करके रखा था। जैसे ही पुदीने का एक्सट्रैक्ट शरबत में शामिल होता है तो इसकी खुशबू पूरे किचन में फैल जाती है और शरबत मज़ीद रिफ़्रेशिंग लगने लगता है। अब मैंने इस मिक्सचर को मीडियम फ्लेम पर कुक करना शुरू किया ताकि पुदीने का पूरा फ्रेश फ्लेवर अच्छी तरह शरबत में शामिल हो जाए। आहिस्ता आहिस्ता शरबत का रंग भी खूबसूरत लगने लग जाता है और इसकी खुशबू मज़ीद बढ़ जाती है। आप देख सकते हैं कि कुक करते वक्त शरबत के ऊपर झाग बनना शुरू हो गई है, तो इस स्टेज पर आपने चम्मच या स्पैचुला की मदद से इस झाग को निकालते जाना है। इससे शरबत बिल्कुल साफ़, शफाफ और मार्केट स्टाइल बनता है। झाग निकालने से शरबत ज़्यादा देर तक भी अच्छा रहता है और इसका टेक्सचर भी बहुत बेहतर आता है। तकरीबन शरबत को कुक होते हुए 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। इस दौरान शरबत का फ्लेवर बहुत अच्छा हो गया और इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। अब इस स्टेज पर मैंने इसमें 3 से 4 चुटकी के बराबर फूड कलर ऐड किया। अगर आपके पास फूड कलर मौजूद है तो ज़रूर ऐड करें, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मैंने फूड कलर इसलिए ऐड किया ताकि शरबत का कलर ज़्यादा खूबसूरत, फ्रेश और अट्रैक्टिव लगे, क्योंकि खूबसूरत रंग वाला शरबत पीने में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगता है। अब फूड कलर को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है ताकि इसका रंग शरबत में यकसा आ जाए। जब तक ये मज़ीद कुक होता है तब तक हम लेमन का रस निकाल लेते हैं। तो मैंने सारे लेमन का रस निकाल लिया है। रस अभी हम इस स्टेज पर यूज़ नहीं करेंगे, रस निकाल के हमने साइड पे रख देना है। इसको हम नेक्स्ट स्टेप में यूज़ करेंगे। इधर हमारा मिंट शरबत बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकती हैं कि शरबत की कंसिस्टेंसी अब काफ़ी अच्छी और हल्की सी थिक हो गई है, जो एक परफेक्ट शरबत की निशानी है। अब मैंने शरबत को रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा कर लिया है और बाउल में डाल दिया। बाउल में डालने के बाद मैंने इसमें ताज़ा लेमन का रस ऐड किया जो हमने पहले निकाल के रखा था। लेमन का रस अच्छी तरह मिक्स करेंगे। लेमन का रस शामिल करने का फ़ायदा ये होता है कि शरबत का फ्लेवर और भी ज़्यादा रिफ़्रेशिंग हो जाता है और साथ ही इसकी शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ जाती है। अब इस तैयार शुदा शरबत को किसी भी जार या एयर टाइट कंटेनर में डालकर स्टोर कर लें और जब भी आपका दिल करे चंद मिनट में ठंडा शरबत बनाकर सर्व करें। मैंने इस शरबत को तुख मलंगा के साथ सर्व किया है, जो इसका टेस्ट और कूलिंग इफ़ेक्ट को और भी बढ़ा देता है। 1 गिलास शरबत बनाने के लिए मैंने इसमें 4 से 5 टेबलस्पून मिंट शरबत ऐड किया है। फिर ठंडा पानी शामिल करके इसे अच्छी तरह मिक्स किया है। और अगर आप पूरा जग बनाना चाहती हैं तो तकरीबन 1 कप शरबत ऐड करें, फिर पानी डालकर अच्छी तरह मिक्स करें और सर्व करें। इस शरबत की सबसे अच्छी बात यह है कि ना चीनी मिक्स करने की टेंशन, ना बार बार शरबत बनाने का झंझट। बस चंद सेकंड में ठंडा, फ्रेश और मज़ेदार शरबत तैयार करें। और बकरा ईद पर जब हम ज़्यादा गोश्त और बारबेक्यू खाते हैं तो डाइजेशन के मसाइल भी हो जाते हैं। ऐसे में ये मिंट शरबत बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है, क्योंकि पुदीना मैदे को सुकून और फ्रेशनेस देता है।
तो देखिए हमारा ठंडा ठंडा रिफ़्रेशिंग मिंट शरबत बिल्कुल तैयार है। ये शरबत गर्मी में जिस्म को फ़ौरी ठंडक और ताज़गी देता है, जबकि बकरा ईद के भारी खानों के बाद भी बहुत सुकून पहुंचाता है। इसका फ्रेश मिंट फ्लेवर और नींबू की हल्की सी खटास हर किसी को पसंद आएगी। आप भी ये आसान और मज़ेदार शरबत ज़रूर ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।